So let us look at, we were talking about this in last to last class, and so there are two, you can say two approaches, or there are, you know, there is one major debate about there is one major debate in development economics, and इसमें एक school of thought वाले लोग ये कहते हैं कि economic growth, जब economic growth कह रहे हैं तो GDP या per capita income की बात indicator ले सकते हैं, ठीक है, इकोनॉमिक ग्रोथ की जब बात कर रहे हैं तो वी आर रेफरिंग टू जीडीपी, ग्रोथ इन जीडीपी और ग्रोथ इन पर कैपिटा इनकम, ठीक है। तो एक स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट में देर इज अ स्ट्रॉन्गर लिंक बिटवीन दीज, ओके, स्ट्रॉन्गर लिंक बिटवीन दीज मीन्स दैट इफ यू लुक एट इकोनॉमिक ग्रोथ दैट इज जीडीपी और पर कैपिटा इनकम, इट विल रिफ्लेक्ट अबाउट डेवलपमेंट ऑल्सो, ठीक है। पहला स्कूल ऑफ थॉट क्या कहता है, अगर हम इकोनॉमिक ग्रोथ को देखें या उसमें ट्रेंड्स को देखें तो वो डेवलपमेंट के बारे में भी बहुत कुछ बताएगा, ठीक है। सो दिस इज फर्स्ट स्कूल ऑफ थॉट, सो लेट अस लुक एट दिस। सो फर्स्ट व्यू, दिस इज, आई हैव रिटन टू व्यू, सेकंड व्यू इज ऑन द सेकंड स्लाइड, सो दिस इज द फर्स्ट व्यू। व्हाट डज द फर्स्ट व्यू से, or the first school of thought says, what does the first school of thought says? Okay, so let us, so this is a definition by Robert Lucas, okay. He, I think he is still alive and he is in Chicago School of Economics. He comes under Chicago School of Economics, under Chicago University. So let us look at what he has to say about the link between economic growth and development. So he says that by the problem of economic development, I simply mean the problem of accounting for observed patterns. Patterns, I've observed patterns of what? In levels and rate of growth of per capita income. Okay? Per capita. So he is saying that when we are referring to problem ko ya issue bolo isko, when we are referring to the concept of economic development or issue or of economic development, the Robert Lucas basically simply means that we have to account for, or we have to look into the patterns, or what is the trend with respect to per capita income, ठीक है, तो उसका level देखना है कितना है per capita income का और उसकी growth कितनी है, rate of growth क्या है per capita income, ठीक है। सो इकोनॉमिक डेवलपमेंट को वो डायरेक्टली, ही इज टॉकिंग अबाउट इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एनी प्रॉब्लम रिलेटेड टू इकोनॉमिक डेवलपमेंट विद रिस्पेक्ट टू पर कैपिटा इनकम। सो इनडायरेक्टली ही इज सेइंग दैट अगर पर कैपिटा इनकम को देखेंगे ना, या पर कैपिटा इनकम के लेवल को या उसमें ग्रोथ, उसकी ग्रोथ को देखेंगे, तो दैट दिस पर कैपिटा इनकम का जो ट्रेंड है, इट विल रिफ्लेक्ट अबाउट द इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ठीक है। So assuming this clearly means that he is assuming there is a link between per capita income and economic development, ठीक है, और इसको हम across country और across time भी देख सकते हैं to compare between countries and over time also, and you can include in this within country trend, within country trends also, and then you can compare across states, ठीक है। He says that this may seem to be a narrow definition, and perhaps it is, and he is acknowledging that, or perhaps this is a narrow definition of development, but thinking about income patterns will necessarily involve thinking about many other aspects of society, okay. So on one hand he is saying that yes, obviously you can say that this definition where we are looking only at per capita income to reflect about economic development, or to put light on economic development as a concept, or what is happening to development of a country. If we use this definition, he is accepting that yes, this is a narrow definition. लेकिन अगर इस तरीके से सोचा जाए या इस अप्रोच को लिया जाए, जहां हम पर कैपिटा इनकम के ट्रेंड को देख रहे हैं, ट्रेंड को देख रहे हैं मतलब लेवल को और रेट ऑफ ग्रोथ को देख रहे हैं ओवर अक्रॉस कंट्री या अक्रॉस टाइम, अगर इस अप्रोच को हम लें, दैट विल ऑल्सो रिफ्लेक्ट मैनी एस्पेक्ट्स ऑफ सोसाइटी, ठीक है, मैनी एस्पेक्ट ऑफ सोसाइटी मतलब उसमें से एक एस्पेक्ट है डेवलपमेंट, मैनी एस्पेक्ट कैन बी कंबाइंड टू टॉक अबाउट डेवलपमेंट ऑफ द सोसाइटी, ठीक है।
So he says that I would suggest that we should withhold judgment on the scope of this definition until we have a clearer idea of where it leads. So he is saying that, let's say that if you treat this as definition, let's say he is accepting that this is a narrow definition, but he is saying that I would suggest that we should withhold judgment on scope of this definition until we have a clearer idea of where it leads us. So where it leads us means what? Let us treat that this is an approach. ठीक है, और इस अप्रोच के थ्रू हम पर कैपिटा इनकम में ट्रेंड्स देखेंगे कि वो ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, या उसका लेवल कितना है, और फिर हम देखेंगे कि व्हाट डज इट रिफ्लेक्ट अबाउट द डेवलपमेंट। तो उसमें भी हम डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स देखेंगे, जैसे हेल्थ देख लेंगे, एजुकेशन देख लेंगे, ठीक है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी देख लेंगे, या हेल्थ के अलग अलग इंडिकेटर्स कुछ भी ले सकते हो आप, ठीक है, जैसे इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट देख लेंगे, मैटरनल हेल्थ कैसी है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कैसी है, एजुकेशन में लिटरेसी रेट क्या है, ठीक है, फिर क्वालिटेटिव मेजर्स भी ले सकते हो, ठीक है। तो हम दिस अप्रोच सेज दैट पर कैपिटा इनकम पे फोकस करें रखेंगे और फिर देखेंगे कि इन इंडिकेटर्स में कुछ इंप्रूवमेंट, फिर उनका कोरिलेशन या रिलेशन देखने की कोशिश करेंगे कि कुछ कंट्रीज ऐसी हैं क्या जहां पर कैपिटा इनकम जा रहा है और ये इंडिकेटर्स भी इंप्रूव कर रहे हैं। अगर ऐसा है तो वी कैन से दैट देयर इज अ लिंक बिटवीन दीस टू, दिस अप्रोच इज इंपॉर्टेंट, एंड ऑब्वियसली इफ यू लुक एट पर कैपिटा इनकम इट रिफ्लेक्ट्स अबाउट डेवलपमेंट इंडिकेटर्स ऑल्सो। सो दिस इज वन अप्रोच, ठीक है, आर यू गेटिंग दिस व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? ये समझ में आया अभी तक? से यस और नो सर। मतलब डेवलपमेंट का अभी तक जो हम देख रहे हैं वो पर कैपिटा इनकम का ट्रेंड देख रहे हैं और उसके बाद हम डेवलपमेंट का वो एस्टिमेट कर रहे हैं कि कितनी हुई है। तो रॉबर्ट लुकस ये कह रहा है कि पर कैपिटा ना देख के इनकम पैटर्न देखो। पर कैपिटा इनकम इनकम ही तो होती है। अच्छा, पैटर्न मतलब पर कैपिटा इनकम में ट्रेंड देखना कि कैसा क्या लेवल है, इसको देखो क्या लेवल है और पर कैपिटा इनकम की ग्रोथ क्या है। और समझ नहीं आया। ओके, सो सी द पॉइंट इज कि दो, फिर से कह रहा हूँ, दो स्कूल ऑफ थॉट है, जिसमें पहला स्कूल ऑफ थॉट ये कह रहा है कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट में लिंक है। मतलब अगर सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ के किसी इंडिकेटर को देख लूं तो डेवलपमेंट के बारे में भी वो बहुत कुछ बताएगा, ठीक है। जैसे लेट्स से द ऑथर सेज, हम इकोनॉमिक ग्रोथ देखेंगे, सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ को क्या हो रहा है। अब इकोनॉमिक ग्रोथ तो हम जीडीपी का इंडिकेटर लेना पड़ेगा ना इकोनॉमिक ग्रोथ देखने के लिए, तो इंडिकेटर क्या है इकोनॉमिक ग्रोथ का? जीडीपी है। या आप बोल सकते हो कि पर कैपिटा इनकम भी इंडिकेटर है, इकोनॉमिक ग्रोथ की बात कर रहे हैं, ठीक है, इकोनॉमिक डायमेंशन ऑफ ग्रोथ। देन वी आर सेइंग ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ, वी आर सेइंग ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ जीडीपी और पर कैपिटा इनकम। ये बात क्लियर है, ठीक है? Yes, sir. तो दिस अप्रोच और रॉबर्ट लुकास सेज, अगर हम जीडीपी या पर कैपिटा इनकम में ट्रेंड देख लेना या इसमें इसका लेवल देख ले, ठीक है, या इसकी ग्रोथ रेट देख ले कि इसमें ग्रोथ कितनी है पर कैपिटा इनकम में या जीडीपी में, अगर इसको देख ले तो डेवलपमेंट के बारे में बहुत कुछ बताएगा, ठीक है। मतलब आप इस पे फोकस करो, डेवलपमेंट के बारे में अपने आप पता लग जाएगा, अपने आप पता लग जाएगा मतलब उसके पीछे क्या अप्रोच है। अप्रोच इज दैट लेट्स से दैट पर कैपिटा इनकम इज इंक्रीजिंग फॉर अ स्पेसिफिक कंट्री, ठीक है। तो अगर पर कैपिटा इनकम इंक्रीज कर रही है तो ये इस अप्रोच में अज्यूम किया गया है कि लिटरेसी भी, एजुकेशन भी बढ़ेगी, हेल्थ भी इंप्रूव होगी, और एजुकेशन और हेल्थ दोनों डेवलपमेंट के इंडिकेटर है, है नहीं है सर? तो ये अप्रोच कह रही है कि पर कैपिटा इनकम देखो, डेवलपमेंट तो होगी होगी क्योंकि इन दोनों के बीच में लिंक है। तो सर रॉबर्ट लुकस कह रहे हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट के बीच में लिंक है। यस, ठीक है।
पर वो ये कह रहा है कि हमें बाकी ये इसके इंडिकेटर स्पेसिफिकली उस पर रिसर्च करने की जरूरत नहीं है, पर ये प्रूफ लिंक को प्रूफ करने के लिए भी हमें डेटा तो चाहिए ना, तभी तो हम उस पर निकाल पाएंगे कि उसमें कोरिलेशन है या कोई रिलेशन है या नहीं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि मेरा जो डेफिनेशन है, रॉबर्ट लुकास कह रहा है कि अकॉर्डिंग टू माई डेफिनेशन और वॉट आई हैव टू से इज कि अगर हमें इफ वी हैव टू लुक एट द इकोनॉमिक डेवलपमेंट we have to look at the patterns we have to account or look at the patterns in terms of per capita income. theek hai, per capita income ko kya ho raha hai sirf ye dekh lenge to wo development ke bare mein bahut kuch batayega. theek hai, ab ye keh raha hai ki bahut kuch batayega, this is based on the assumption that there is a link between growth and development. wo ek matlab he is saying this because he is expecting that अगर per capita income बढ़ेगा तो education as an indicator या literacy बढ़ेगी या health के जो indicators हैं वो भी बढ़ेंगे या improve करेंगे. ठीक है, इसके पीछे ये assumption है या उनका दावा है कि अगर per capita income बढ़ेगी तो उन countries की literacy और health के terms में भी improvements होंगी, और literacy या education और health development के indicator है. तो वो कह रहा है कि इसको आप एक approach मानो. ठीक है, दिस इज एन अप्रोच वेयर इकोनॉमिस्ट इज ओनली ट्राइंग टू लुक एट द पैटर्न्स इन जीडीपी और पर कैपिटा इनकम, और इसको हम देख लेंगे तो उस डेवलपमेंट के बारे में अपने आप पता लग जाएगा, हमें पता लग जाएगा अपने आप, मतलब अगर ये इंक्रीज कर रहा है तो ये भी इंक्रीज कर रहा होगा, स्पेसिफिकली देखने की जरूरत नहीं. पर इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट है, इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट जो दूसरा स्कूल ऑफ थॉट है वो ये है कि इन दोनों के बीच में लिंक नहीं है या उसकी कोई श्योरिटी नहीं है कि पर कैपिटा इनकम ऊपर जाएगा तो ये दोनों भी ऊपर जाएंगे या डेवलपमेंट का कोई भी इंडिकेटर इंप्रूव करेगा, इसकी कोई श्योरिटी नहीं है. तो हम कैसे इस बात को, किस बात को माने, पहले स्कूल ऑफ थॉट को माने या सेकंड स्कूल ऑफ थॉट को माने? तो उसके लिए हमें एविडेंस चाहिए, डेटा देखना पड़ेगा दोनों पे, इकोनॉमिक ग्रोथ पे भी और डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स का भी डेटा देखना पड़ेगा, और कंट्री वाइज पे देखना पड़ेगा कि ऐसा है क्या पर कैपिटा इनकम इंक्रीज हो रहा है तो ये इंडिकेटर्स को इंप्रूव कर रहे हैं. हो सकता है बहुत कंट्रीज के लिए दिस इज ट्रू, बट यू वुड फाइंड दैट रिजल्ट शोज दैट दिस इज नॉट ट्रू फॉर मेनी कंट्रीज. बहुत कंट्रीज में ये काफी हाई लेवल पे है पर कैपिटा इनकम, पर ये डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स, अब इसमें आपको इंक्लूड करना है तो पॉलिटिकल डायमेंशन भी इंक्लूड कर लोगे, एनवायरमेंट या इकोलॉजी भी इंक्लूड कर लोगे, इनके भी कुछ इंडिकेटर्स ले सकते हो, फिर बोलोगे अच्छा पर कैपिटा इनकम इंक्रीज कर रहा है तो डेवलपमेंट हो रही है नहीं हो रही है. लेट्स से साउदी अरेबिया हैज अ वेरी गुड हैव वेरी हाई पर कैपिटा इनकम, बट व्हाट इज इट डूइंग इन टर्म्स ऑफ फीमेल एजुकेशन वी डोंट नो. व्हाट इज, वी नो दैट ऑब्वियसली इट इज ऑन द लोअर साइड. व्हाट अबाउट द पॉलिटिकल डायमेंशन ऑफ डेवलपमेंट? ऑब्वियसली इट इज ऑन द लोअर साइड. पर कैपिटा इनकम ज्यादा है लेकिन ये कम है, तो उस केस में तो इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स भी मैटर करते हैं, पर ये दो स्कूल ऑफ थॉट है. ठीक है, सो व्हाट वी आर ट्राइंग टू से इज दैट व्हाट्स हिडन हियर इज एन अप्रोच एंड नॉट अ डेफिनेशन. डेफिनेशन पर्सपेक्टिव से बात करेंगे तो बोलेंगे हाँ ऑब्वियसली ये बहुत नैरो डेफिनेशन है जो डेवलपमेंट को सिर्फ पर कैपिटा इनकम के टर्म्स में देख रही है, या जो अप्रोच जो डेफिनेशन कह रही है कि अगर डेवलपमेंट इज ऑल अबाउट ओनली चेंजेस इन पर कैपिटा इनकम. लेकिन ऑथर कह रहे हैं कि इस डेफिनेशन पे भी अगर आपको जजमेंट लेनी है, ये जो मैंने डेफिनेशन दी है, रॉबर्ट लुकास ने डेफिनेशन दी है, इस डेफिनेशन पे भी अगर आपको कोई जजमेंट लेनी है तो पहले आप डेटा देख लो कि डेटा कुछ ग्रोथ के बारे में या डेवलपमेंट के लिंक के बारे में क्या कहता है. और ये लुकास कहना चाहते हैं कि इसमें पॉजिटिव लिंक है, इसलिए वो कह रहे हैं और इसलिए एक्सेप्ट भी कर रहे हैं कि ये नैरो डेफिनेशन है. लेकिन फ्रॉम अप्रोच पॉइंट ऑफ व्यू इट मे बी इजियर टू ओनली लुक एट पर कैपिटा इनकम. ठीक है, तो वो कह रहे हैं कि एज इकोनॉमिस्ट हमें तो देखना पड़ेगा कि डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स क्या कर रहे हैं, और डेवलपमेंट के बहुत सारे इंडिकेटर्स ऐसे होंगे. सोशल जस्टिस कोई बोलेगा सोशल जस्टिस है या नहीं, उसको कैसे मेजर करोगे? So many indicators in development are subjective in nature. तो उनको develop करना थोड़ा मुश्किल है. तो Robert Lucas because of this says that let's focus on only per capita income. Per capita income development के बारे में बहुत कुछ बता देगा और हमारा काम आसान कर देगा. ठीक है, so
What's hidden here is the belief that, okay, so the Robert Lucas, this definition is based on the belief that economic development, that is health, life expectancy, literacy, and so on, follow in some natural way from the growth of per capita. ठीक है, तो ये अज्यूम कर रहे हैं या इस रॉबर्ट लुकास का ये पहले स्कूल ऑफ थॉट का ये बिलीव है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट या एनी इम्प्रूवमेंट इन दीज इंडिकेटर्स ऑफ डेवलपमेंट फॉलोज फ्रॉम पर कैपिटा इनकम, ग्रोथ इन पर कैपिटा इनकम. ठीक है, मत समझ रहे हैं आप बात, इस बात को समझ रहे हैं. एंड दिस इज लॉजिकल एंड नेचुरल ऑल्सो. इफ समबडी इज सेइंग यार पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा तभी तो इन चीजों में इंप्रूवमेंट होगी ना, अगर पर कैपिटा इनकम ही नहीं बढ़ेगा, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट ही नहीं बढ़ेगा या उसमें ही ग्रोथ नहीं होगी, तो ये हेल्थ इंडिकेटर्स, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, लिटरेसी कैसे बढ़ेंगे? हमें तो पैसा चाहिए. अगर पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा तो हेल्थ भी इंप्रूव हो सकती है लोगों की, इंप्रूव हो सकती है. ठीक है, बोलो सर. वो एक बच्चा है हर्ष सर, वो बार बार एग्जिट हो रहा है, पता नहीं क्यों, मीटिंग से अपने आप ही. क्या करें फिर उसका, बताओ क्या कर सकते हैं? मैं फिर से आपको कह रहा हूं, एक बार आप सीआर से बात कर लीजिए, अगर आप, क्योंकि अगर आर यू श्योर दैट गूगल मीट में ये प्रॉब्लम नहीं हो, आर यू श्योर अबाउट दिस दैट गूगल मीट विल नॉट हैव दिस प्रॉब्लम? If 46 people are connected, that means there is some problem with that, the connection of that student. नहीं सर, ऐसा होता है, ऐसा सचली असीम, मतलब अगर कनेक्शन भी ठीक हो, कभी-कभी Zoom ऐसा एरर देता है. ओके, सब सबके साथ हो रहा है ऐसा? सर ऐसा हमारे पहले हुआ है स्टूडेंट्स के साथ में. ओके, थोड़ा कनेक्टिविटी का इशू हो सकता है, नहीं तो Google Meet पे भी कर सकते हैं, Google Meet करेंगे तो नेक्स्ट टाइम. एक बार सिर्फ एक बार यू से दैट ओके वी वांट टू डू इट ऑन गूगल मीट, देन आई विल डू इट ऑन गूगल मीट. ठीक है, पर वहां पे भी आई एम वेरी श्योर दैट सम अदर गूगल मीट ज्यादा सही है. ज्यादा सही है? यस सर. अच्छा, फर्स्ट फ्यू क्लासेस से मुझे तो लगता नहीं ज्यादा सही है, पर कोई बात नहीं, अगर इफ यू विल से दैट देन आई विल टेक इट, टेक द क्लास देयर. ठीक है, तो पहला जो पहला मैं ये स्कूल ऑफ थॉट के बारे में बात कर रहा हूँ, ये समझ में आया सबको या नहीं, ये बताओ पहले. यस सर. Somebody is there who could not understand this. Is there anyone who could not understand this? फिर से बता रहा हूँ, पहला स्कूल ऑफ थॉट क्या कहता है. So there is a larger debate in development economics की इकोनॉमिक ग्रोथ की जब बात कर रहे हैं तो ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ जीडीपी या पर कैपिटा इनकम की बात कर रहे हैं. ठीक है, सिर्फ इकोनॉमिक डायमेंशन की बात कर रहे हैं अगर डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें. ठीक है, सिर्फ व्हेन वी आर सेइंग इकोनॉमिक ग्रोथ, ऑब्वियसली एज स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स यू डेफिनेटली नो दिस दैट व्हेन वी टॉक अबाउट इकोनॉमिक ग्रोथ वी आर टॉकिंग अबाउट ग्रोथ इन जीडीपी. डू यू एग्री विद दिस पॉइंट? Do you agree with this point? Yes, sir. और उसके अलावा इकोनॉमिक ग्रोथ को हम पर कैपिटा इनकम में ग्रोथ को भी बांध सकते हैं, उसका इंडिकेटर, इकोनॉमिक ग्रोथ का इंडिकेटर पर कैपिटा इनकम भी हो सकता है. Do you agree with this? Yes, sir. क्योंकि आपने मैक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, देर आर थ्री वेज टू कैलकुलेट द नेशनल इनकम ऑफ अ कंट्री, प्रोडक्ट मेथड जहां जीडीपी देखते हैं, इनकम मेथड जहां हम इनकम देखते हैं, और एक्सपेंडिचर मेथड. ठीक है, तो जीडीपी के टर्म्स में ग्रोथ लो या पर कैपिटा इनकम के टर्म्स में ग्रोथ लो, थोड़े थोड़े कुछ डिफरेंसेस हो सकते हैं, बट अल्टीमेट आंसर इज सेम. तो व्हेन वी आर रेफरिंग टू जीडीपी, व्हेन वी आर रेफरिंग टू इकोनॉमिक ग्रोथ, वी आर टॉकिंग विद रेफरेंस टू जीडीपी और पर कैपिटा इनकम में ग्रोथ क्या है. तो पहला स्कूल ऑफ थॉट क्या कह रहा है कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट में लिंक है. अगर मैं कह रहा हूं कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट में लिंक है, तो मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि अगर पर कैपिटा इकोनॉमिक ग्रोथ में अगर ट्रेंड को सिर्फ देख लूं, अगर इकोनॉमिक ग्रोथ के ट्रेंड को देख लूं, तो डेवलपमेंट में भी, मोर स्पेसिफिकली, और स्पेसिफिकली कहता हूं, अब मैं ये कह रहा हूं कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट में पॉजिटिव लिंक है.
ठीक है, अब मैं ये कह रहा हूं इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में पॉजिटिव लिंक है, दैट मींस अगर जीडीपी और पर कैपिटा बढ़ता है तो डेवलपमेंट बढ़ेगी, ये पहला स्कूल ऑफ थॉट है, ठीक है, ठीक है। और ये बेस्ड है इस अजम्पशन पे कि इन दोनों में लिंक है, पर उस लिंक पे क्वेश्चन किया जा सकता है, ठीक है, उस लिंक को क्वेश्चन किया जा सकता है, बट दैट क्वेश्चन हैज टू बी बेस्ड ऑन एविडेंस। तो सेकंड स्कूल ऑफ थॉट है कि इकोनॉमिक ग्रोथ में और डेवलपमेंट में कोई लिंक नहीं है या कोई श्योरिटी नहीं है, कुछ केसेस में पॉजिटिव भी हो सकता है और कुछ केसेस में हो सकता है कि ऑपोजिट रिलेशनशिप, या नेगेटिव नहीं बोलूंगा उसको, मैं कहूंगा कि जीडीपी बढ़ रही है पर डेवलपमेंट को कुछ नहीं हो रहा है, या पर कैपिटा इनकम बढ़ रहा है पर डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स इंप्रूव नहीं कर रहे हैं, वो सेकंड स्कूल ऑफ थॉट है, ठीक है। डिड यू गेट दिस पॉइंट? यस सर। तो फर्स्ट स्कूल ऑफ थॉट सेज दैट इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आर क्लोजली रिलेटेड, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आर क्लोजली रिलेटेड, जहां पे इकोनॉमिक ग्रोथ का इंडिकेटर क्लोजली रिलेटेड कैसे देखेंगे, हमें इनका इंडिकेटर लेना पड़ेगा, इकोनॉमिक ग्रोथ का इंडिकेटर और डेवलपमेंट का इंडिकेटर। तो सिंपलेस्ट वे में हम कहेंगे, लेट्स से इकोनॉमिक ग्रोथ का इंडिकेटर ले लिया पर कैपिटा इनकम, और डेवलपमेंट का इंडिकेटर ले लिया कि लिटरेसी रेट कितनी है, और हेल्थ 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 एज एन इंडिकेटर हाउ इट इज डूइंग, ठीक है, इन्फेंट मोर्टेलिटी कैसी है, या मैटरनल हेल्थ कैसी है, न्यूट्रिशन लेवल क्या है, ठीक है। सो अगर पर कैपिटा, सो अकॉर्डिंग टू दिस स्कूल ऑफ थॉट, अगर पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी तो एजुकेशन भी या लिटरेसी भी बढ़नी चाहिए, इंप्रूव करनी चाहिए। अगर इकोनॉमिक ग्रोथ या पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी तो हेल्थ इंडिकेटर्स भी इंप्रूव करने चाहिए, इंप्रूव करने चाहिए मतलब इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट अगर ज्यादा है तो कम होनी चाहिए, न्यूट्रिशन लेवल कम है तो ज्यादा होना चाहिए। और कुछ लोग कहेंगे ये तो बड़ा नेचुरल भी है कि जैसे जैसे किसी कंट्री के पास पैसा ज्यादा आएगा या पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी तो ऑब्वियसली कंट्री लेवल पे भी वो एजुकेशन और हेल्थ में इन्वेस्ट करेंगे, और इंडिविजुअल लेवल पे जब हम कह रहे हैं कि पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है तो इंडिविजुअल फैमिली भी हेल्थ और एजुकेशन में इन्वेस्ट करेंगी, तो ऑब्वियसली वी कैन से दैट देयर वुड बी अ डायरेक्ट रिलेशनशिप और पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन पर कैपिटा इनकम एंड डेवलपमेंट इंडिकेटर्स, ठीक है, क्लियर हो गई बात। पहला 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 स्कूल ऑफ थॉट ये है। नाउ सेकंड स्कूल ऑफ थॉट, सो लेट अस लुक एट दी, दिस इज द डेफिनेशन बाय पॉल स्ट्रीन, एंड दिस इज अ डेफिनेशन विच सेज दैट देयर इज नो रिलेशनशिप और देयर इज नो डेफिनेट रिलेशनशिप बिटवीन इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ठीक है। सो ही सेज, लेट अस रीड दिस, let us read this, what does he has to say? So he says that we should never lose sight of ultimate purpose of the exercise, that is the ultimate purpose is to treat men and women as ends itself, okay, that is to improve the human condition and to enlarge the people's choice, okay. So we are, he is saying that ultimate purpose of exercise means ki koi bhi, let's say research that is looking at the relationship between, or that is looking at the trends in economic growth. So ultimate purpose is of any process or any exercise by, let's not focus this on this very much, let's say any ultimate purpose of any process or policy of government should be the men and women itself, okay. When we say men and women itself means we want to improve their human condition or unki opportunities bade, ye ultimate purpose hona chahiye kisi bhi process ka ya policy ka, theek hai. A unity of interest would exist if there is a rigid link between economic production bol lo ya per capita income bol lo, theek hai, ya GDP, economic production is nothing but GDP. When there is a rigid link between economic production and human development reflected by indicators like life expectancy, literacy, jaisa maine bataya,
और इसमें और सब्जेक्टिव इंडिकेटर भी इंक्लूड हो सकता है, अचीवमेंट सच एज सेल्फ रिस्पेक्ट, ठीक है, विच आर नॉट इजीली मेजर्ड, ठीक है. सो एनी अप्रोच वेयर वी सी दैट देयर इज अ लिंक, देयर इज अ सम सॉर्ट ऑफ लिंक बिटवीन दीज वुड बी फ्रूटफुल. But these two set of indicators are not very closely related. So Paul Spain says that these two set of indicators matlab per capita income or development ke ya human development ke jo indicator hai jaise health and education, isme ye jo link hai, this is very weak or they are not closely related. So this is opposite of first view. Are you agreeing with this point? What do you understand what we are saying? So what we are saying is, aisa bhi ho sakta hai ki per capita income bade aur human development niche ja raha hai. Aisa bhi ho sakta hai. Is case mein negative relationship hai. Aisa bhi ho sakta hai ki per capita income bade aur human development ko kuch ho hi nahi raha hai. Ya improvement nahi ho rahi hai. No improvement. Theek hai. So this is the second school of thought. This is the second school of thought. So what does this approach say? Growth and development are not closely related. Okay? Economic growth and development are not closely related. So that is indicators for growth, in this case, let's say per capita income and development are not closely related. Okay? Matlab, per capita income mein और हेल्थ और एजुकेशन में ज्यादा रिलेट, वी आर नॉट वेरी श्योर दैट दे आर क्लोजली रिलेटेड, ठीक है, या वी आर नॉट डेफिनेट ऑफ द रिलेशनशिप, ठीक है, वी कैनॉट से दैट इफ दिस विल गो अप दिस विल आल्सो गो अप, दैट इज पर कैपिटा इनकम और जीएनपी इज नॉट क्लोजली रिलेटेड टू इंप्रूवमेंट्स इन हेल्थ, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एंड लिटरेसी, ठीक है. So per capita income GNP fails as an adequate measure. So this school of thought says that per capita GNP fails as an adequate measure and must be supplemented by other indicators. Okay. Other indicators means the indicators of development. Okay. So class will disconnect. We will take a break of 15 minutes. Then we will come back at around 10. Okay. We will come back.